हेलो एंड वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे आपके चैनल में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बताएंगे आपको कि हर सिलेंडर कैसे इंजन में फिट किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो हम आज के शुरू करते हैं। दोस्तों हम आ चुके हैं अपनी वीडियो में। तो ये हमने लॉक पिस्टन पर ढाल दिया। ये गजन पिन लगा रहे हैं, ये गजन पिन लगा के सेट कर रहे हैं, चेक कर रहे हैं साइड प्ले तो नहीं है इसमें। अगर साइड प्ले होगी तो आवाज़ करेगी इंजन। चेक कर लिया, इसमें कोई प्ले नहीं है। अब हम इसमें पिस्टन फंसाएंगे। हम पिस्टन फंसाएंगे, पहले पैकिंग इसकी लगाएंगे। इसमें जल्दी जल्दी पैकिंग हम लगा लेते हैं। तो दोस्तों इसमें बॉन्ड लगा के हमने पैकिंग लगा दी है। बॉन्ड क्या होता है वो मैंने पहले पार्ट में बताया हुआ, उसमें आप देख लीजिएगा बॉन्ड क्या होता है। अब हम इसमें पिस्टन फंसाएंगे। बॉन्ड पैकिंग चिपकाने वाला होता है। ये नीले कलर की जो डब्बी रखी हुई है ये होती है बॉन्ड कलर बॉन्ड। अब हम पिस्टन फंसाएंगे। पिस्टन फंसाते वक्त दोस्तों ध्यान रखिएगा, बड़ा वाला जो गड्ढा बना हुआ है वो ऊपर साइड रहेगा और छोटा वाला गड्ढा नीचे साइड रहेगा। तो दोस्तों ये पिस्टन पिन फंसा दिया है। बॉन्ड का ढक्कन लगाएंगे। इसके बाद पिन सही से सेट करेंगे अंदर। पिन सेट करने के बाद इसमें लॉक लगाएंगे। इसमें लॉक लगा लेते हैं दोस्तों। देखिए पेचकस से लॉक लगाइएगा फंसा के, और इसमें इंजन के मुंह पे कोई कपड़ा पड़ा रख दीजिएगा ताकि लॉक छूट के अंदर ना जाए। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से फंसेगा पिस्टन। इसके बाद हम ब्लॉक साफ़ कर लेंगे। ब्लॉक साफ़ करने के बाद इसमें ऑयल लगाएंगे। ब्लॉक साफ़ कर लिया, इसके टेंशन ऑयल लगाएंगे। इसमें हम ऑयल लगा लेंगे दोस्तों। पिस्टन ऑयल लगा ही के बैठा लिएगा। जब ऑयल लगा लेंगे इसमें, ऑयल लगाने के बाद पिस्टन की रिंगें सेट करके उनमें बैठा लेंगे। ये देखिए दोस्तों पिस्टन की रिंगें हम सेट करेंगे। किस तरीके से सेट होती है देख लीजिए। पेचकस से दबा के अंदर की जाती है। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से अंदर करेंगे पिस्टन की रिंगें। तो दोस्तों देखिए पिस्टन बैठ गया अंदर। इसका हम टाइमिंग चेन पार करेंगे। ये दोस्तों टाइमिंग चेन पार कर दी है। अब इसको हम ठोक देंगे, ठोक के हल्के हाथ से बैठा देंगे। ये देखिए दोस्तों बैठ गया पिस्टन सिलेंडर हमारा। तो दोस्तों ये सिलेंडर बैठा हुआ है। ये देखिए इस तरीके से लगाइएगा जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ वीडियो में। इस तरीके से लगाइएगा। ये टॉप पे रहेगा। ठीक है दोस्तों ये टॉप है। ये टी बना होगा, ये लाइनिंग होगी। लाइनिंग के सामने रहिएगा, रखिएगा। ये लाइनिंग है, इसको टॉप पे बोलते हैं। ये टॉप पे है। ठीक है दोस्तों, और ये टाइमिंग चैन है। और ये टेंशनर है, टाइमिंग चैन एडजस्टिंग करने वाला। उसके बाद हम हेड लगाएंगे। तो दोस्तों हमने ये हेड फिट कर दिया। उसके बाद नट बोल्ट लगाएंगे। इसमें सारे नट बोल्ट लगाएंगे। 4 नट बोल्ट लगते हैं। उसके बाद ये लंबे वाले 2 10 नंबर बोल्ट लगते हैं। ठीक है दोस्तों, ये 10 नंबर से हम टाइट कर लेंगे गोटी से। ये 12 नंबर बोल्ट से टाइट करेंगे, 12 नंबर पानी से।
12 नंबर पानी से टाइट कर लीजिए, हल्के हाथ से टाइट करिएगा। बारह नंबर से टाइट कर लीजिएगा सारे बोल्ट। हम थोड़ी वीडियो स्किप कर देते हैं। दोस्तों ये हमने टाइट कर लिया। अब इसके बोल्ट भी टाइट कर देंगे 10 नंबर। टाइट कर देंगे। ये केम है, इसे केम बोलते हैं। ये रन करते तब वाल ऊपर नीचे होते हैं। अब हम टैपिट सेट करेंगे। टैपिट सेट करने के साउंड आवाज़ सही हो जाती है, प्लस पिकअप सही हो जाता है। तो टैपिट हम सेट करेंगे। टैपिट साइड प्ले देखिएगा, साइड प्ले होनी चाहिए, ऊपर नीचे प्ले नहीं होनी चाहिए। साइड प्ले होनी चाहिए और ऊपर नीचे प्ले नहीं होनी चाहिए। देखिए जिस तरीके से मैं सेट कर रहा हूँ उसी तरह आप भी सेट करिएगा। देखिए दोस्तों, साइड प्ले नहीं, ऊपर नीचे प्ले नहीं होनी चाहिए, साइड प्ले होनी चाहिए हल्की सी। तो देखिए साइड प्ले नहीं है, ऊपर नीचे प्ले नहीं है, साइड प्ले है। ये देखिए सेट हो गया। हम नीचे वाला सेट करेंगे। ये एयर के लिए होता है। तो ये दोस्तों इसे हम सेट करेंगे। ये सेट करने से गाड़ी का साउंड लेस हो जाता है, साउंड बढ़िया आ जाता है, प्लस पिकअप बढ़िया आ जाता है, एवरेज भी सेट हो जाता है। तो देखिए दोस्तों, ये केम देखिए फ्री घूमनी चाहिए, केम टाइट नहीं घूमनी चाहिए। इसके बाद हम टाइमिंग चेन गिरारी लगाएंगे। तो टाइमिंग चेन गिरारी होती है, उसमें लिखा होता है टॉप 2 टॉप 1। तो टॉप 1 ऊपर रहेगा, टॉप 2 नीचे रहेगा। और ये देख लीजिए लकीर जो है वो सांचे में रहे। तो टाइट हो गया हमारा। टाइट होने के बाद अब इंजन हम लोग का कंप्लीट हो चुका है टापा वापा लग के। तो देख लीजिए दोस्तों, टापा लग के इंजन कंप्लीट हो गया। प्लग लगाने जा रहे हैं, प्लग यहाँ सामने लगेगा। इसको हाथ से चढ़ा लीजिएगा, नहीं तो चूड़ी स्लिप हो जाएगी। पहले हाथ से चढ़ाएगा, फिर उससे टाइट करिएगा। इसको टाइट करने के बाद इंजन टाइट कर लीजिएगा। प्लग टाइट हो गया हमारा। प्लग टाइट करने के बाद ये देखिए इंजन पूरा कंप्लीट हो चुका है हमारा। इंजन कंप्लीट होने के बाद हम इसे गाड़ी की बॉडी में फिट करेंगे। तो चलिए वीडियो थोड़ी सी हम बॉडी लेने जाते हैं। बॉडी ला के फिर लगाएंगे इसमें। ये देखिए दोस्तों, बॉडी हम उठाने ले आ रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, बॉडी हमने उठाई। अब हम इसे इंजन बॉडी में फिट करेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये होल है, स्टैंड हटा के ये होल सेंटर में लगा के मेन बोल्ट है, ये मेन बोल्ट में लगाएंगे। ये मेन बोल्ट में लगा के होल में अंदर करेंगे। मेन बोल्ट ये लगा देंगे, ठोक देंगे इसे। इधर से भी सेंटर मिला लीजिएगा। दोनों तरफ से सेंटर मिला के हमने ठोक दिया पूरा एक्सल ठोकने के बाद ये देखिए दोस्तों, इधर निकल आया है। इसमें नट भी लगाएंगे। इसमें 17 नंबर नट लगेगा। उसके बाद ये साकर बोल्ट लगेगा। ये साकर बोल्ट है, तो साकर बोल्ट लगा देंगे। बारह नंबर बोल्ट टाइट होगा, 12 नंबर गोटी से साकर बोल्ट। तो दोस्तों हम जल्दी जल्दी वीडियो स्किप करके आपको दिखा देते हैं।
दोस्तों ये पूरा इंजन फिट हो चुका है एक्टिवा में, सब कुछ लगा दिया है। और आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए। और आपको कुछ भी जानकारी लेनी हो तो प्लीज़ हमें कमेंट में बताइए। और कोई भी आपको अगर मिस्टेक दिख रही हो तो प्लीज़ हमें बताइएगा। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में हम। जब तक के लिए वंदे मातरम और जय हिंद।